के बाद में इसका जो मेन प्रॉब्लम है, इसमें ना ही जो है अच्छे से जो है यहाँ पर काम करता है और ना ही ये अच्छे से चल पाता है। तो इस कंडीशन में आपके मिक्सर का यहाँ पर जो मिक्सी होती है उसका कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है, प्रॉब्लम होता है इस वाले जो ये यहाँ पर है इसका। तो देखिए ये जो बुश है दोस्तों इसमें मैंने बिल्कुल नया ही लगाया था, बट यहाँ पर ये एमएसपी का बुश है दोस्तों, ओरिजिनल बुश है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। अभी इसका जो गाला है इसके अंदर बढ़ गया है दोस्तों, ये यहाँ पर इसका जो गाला है यहाँ पर बढ़ गया है, जिसके कारण जो है यहाँ पर ये अच्छे तरीके से फिक्स नहीं हो पा रहा है, और फिक्स ना होने के कारण जो है इसमें ये जो जब ये ब्लेड घूम रहा है तो ब्लेड के साथ में ये भी वाइब्रेट कर रहा है और घूम रहा है, जिसका कि आवाज़ बहुत आ रहा है और अच्छी तरीके से ये मसाले को जो है बारीक नहीं कर पा रहा है। तो चलिए इसको यहाँ पर किस तरीके से ठीक करते हैं वो बताऊँगा। तो आपने सिंपली कुछ भी नहीं कर रहा है, आपने यहाँ पर जो ये मुँह फैला हुआ है इसको किसी भी पंच की मदद से इसको यहाँ पर प्रेस कर देना है, ताकि ये जो बुश है इसके अंदर अच्छे से लग पाए। देखिए इस तरीके से लग पाए। तो चलिए किस तरीके से इसको